आपने कभी सोचा है कि एक वीडियो सिर्फ विजुअल से ज़्यादा पावरफुल कैसे बन सकती है? जवाब है साउंड। जी हाँ, साउंड का एक छोटा सा इफेक्ट भी किसी वीडियो को इंगेजिंग और इम्पैक्टफुल बना सकता है। आज मैं आपको ऐसे 10 साउंड इफ़ेक्ट्स के बारे में बताऊंगा जो किसी भी वीडियो को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1 पे आता है कैमरा शटर साउंड। ये साउंड किसी भी मोमेंट को कैप्चर करने का परफेक्ट तरीका है। ट्रैवल व्लॉग्स हो या फोटोग्राफी रिलेटेड कंटेंट, ये साउंड एक इंस्टेंट इम्पैक्ट क्रिएट करता है। नंबर 2 पे आता है क्लिक साउंड। क्लिक साउंड एक शार्प और अटेंशन ग्रैबिंग इफेक्ट है जो किसी बटन प्रेस करने या किसी एक्शन को हाईलाइट करने के लिए बेस्ट है। नंबर 3 पे आता है क्लॉक टिकिंग साउंड। टाइम का प्रेशर फील करवाना हो, सस्पेंस बिल्ड करना हो या किसी इंटेंस मोमेंट को इन्हेंस करना हो, ये साउंड परफेक्ट है। और नंबर 4 पे आता है डिंग साउंड। एक फ्रेश और पॉजिटिव वाइब देने वाला ये साउंड नोटिफिकेशंस, अचीवमेंट्स या किसी भी चेयरफुल मोमेंट के लिए बेस्ट है। नंबर 5 पे आता है पेपर टर्न साउंड। जब किसी वीडियो में डॉक्यूमेंटेशन या बुक्स का रेफरेंस हो तब ये साउंड नेचुरल और रियलिस्टिक टच देता है। नंबर 6 पे आता है पॉप साउंड। पॉप साउंड इफेक्ट्स फनी या इंगेजिंग मोमेंट में विजुअल एलिमेंट को हाईलाइट करने के लिए बेस्ट होते हैं। ये एक लाइट और फन वाइब क्रिएट करता है। नंबर 7 पे आता है कीबोर्ड टाइपिंग साउंड। टेक रिलेटेड या इंफॉर्मेटिव वीडियोस में जब किसी टेक्स्ट या कोडिंग का रेफरेंस हो तब ये साउंड बहुत ऑथेंटिक फील देता है। नंबर 8 पे आता है वूश साउंड। ट्रांजिशन या मोशन इफेक्ट्स के लिए ये एक डायनेमिक और स्मूथ साउंड है जो वीडियो फ्लो को और इंगेजिंग बनाता है। नंबर 9 पे आता है बूम साउंड। जब किसी वीडियो में ड्रामेटिक या इम्पैक्टफुल मोमेंट क्रिएट करना हो तब बूम साउंड एक स्ट्रॉन्ग इम्प्रेशन छोड़ता है। और नंबर 10 पे आता है प्रोसेसिंग साउंड। साइंस, टेक्नोलॉजी या एआई से रिलेटेड कंटेंट के लिए ये साउंड एक परफेक्ट फ्यूचरिस्टिक फील देता है। तो दोस्तों, ये थे 10 पावरफुल साउंड जो किसी भी वीडियो को इंगेजिंग और इमर्सिव बना सकते हैं। साउंड का सही इस्तेमाल आपकी स्टोरी टेलिंग को एक नया डायमेंशन दे सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हैप्पी एडिटिंग।